लड्डू रेडी हो गए हैं सबके सब। तो देखो कितने सुंदर लग रहे हैं, माउथ वाटरिंग मिठाई है ये। मेरे घर में सबको ये बहुत पसंद है। एक लड्डू चेक करके बताती हूँ। देखो कितना अच्छा है, कितना सॉफ्ट बना है, बहुत ही अच्छा बना है, बहुत टेस्टी भी है, देखने को ही बहुत टेस्टी लग रहा है। ये देखो जो मैंने नारियल के पाउडर की इसको कोटिंग की है उसकी वजह से ये कितने सुंदर लग रहे हैं। बहुत ही अच्छी मिठाई बनी और बहुत ही कम खर्चे में ये बन गई है। तो आप भी ज़रूर बनाइए और